अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ मी आमना शफीक। वेलकम बैक माय अदर ब्यूटीफुल व्लॉग। तो आज का हमारा खूबसूरत सा व्लॉग स्टार्ट हो चुका है खूबसूरत गिफ्ट्स के साथ। सो गाइज, ये प्यारा सा खूबसूरत सा गिफ्ट जो है वो इरहा को ईदी है, ये उसकी फ्रेंड की तरफ से। अब वन बाय वन इसको ओपन करते हैं और देखते हैं क्या क्या गिफ्ट जो हैं वो इरहा के लिए आए हैं। सो गाइज, स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। उससे पहले जो भी चैनल पे न्यू है वो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें एंड नॉट फॉरगेट प्रेस द बेल आइकन। सो गाइज, अब इन्हें वन बाय वन ओपन करते हैं और देखते हैं इरहा को क्या क्या ईदी मिली है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ये पिंस हैं, और पिंस जो हैं वो हर कलर की हैं, येलो, स्काई। अब इनको बाद में ओपन करेंगे, पहले देख लेते हैं चीज़ें क्या क्या हैं अंदर। और ये प्यारी सी चूड़ियाँ, इसके साथ साथ जो है ये टेडी बियर वाली कितनी ज़बरदस्त पिन है। ये रिफ्लेक्शन क्यों नहीं पिक कर पा रहा कैमरा। इसके साथ साथ जो है एक मेहंदी है ज़बरदस्ती, ये इरहा के तो काम नहीं आएगी लेकिन मेरे बहुत से काम आ जाएगी। इसके साथ साथ वाह माशाल्लाह कितनी खूबसूरत रिंग है, ज़बरदस्त। आई थिंक जो है ये वाइट गोल्ड की है, बहुत प्यारी और खूबसूरत बनी हुई है, ज़बरदस्त। थैंक यू। ये ईदी जो है ना, ये इरहा को मिली है उसकी फ्रेंड की तरफ से, मतलब जन्नत की तरफ से। जन्नत जो है वो मुजम्मिल की बेटी, और मुजम्मिल जो है वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है। मतलब कि फ्रेंड से फ्रेंड सिस्टम चलता आ रहा है। अब चलते हैं नेक्स्ट ईदी की तरफ। इसको ये तो मैंने आपको वैसे भी टोटली सारी जो है दिखा दी। और ये माशाल्लाह वाइट गोल्ड की, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, ज़बरदस्त है। और साइज भी काफ़ी ज़बरदस्त है। इजीली इरहा जो है वो 1-2 साल तक इजीली इसको पहन पाएगी और वेयर भी करेगी इंशाल्लाह। इसके साथ साथ जो है अब चलते हैं नेक्स्ट ईदी की तरफ, और ये है जी खूबसूरत सा ब्रेसलेट। वाह कितना ज़बरदस्त है। इसको जो है ओपन वो मैं बाद में आपको करके दिखाती हूँ। इसके साथ साथ ही अब ये जो चूड़ी हैं ये मेरी ही हैं, इरहा की तो हो नहीं सकती, इतना बड़ा साइज मेरा ही हो सकता है। तो ये भी बहुत खूबसूरत है और बहुत लग रही है, ज़बरदस्त है। इसके साथ साथ अब चलते हैं नेक्स्ट है ये खूबसूरत सा जूता। इरहा की ईदी तो इधर ही सारी कंप्लीट हो गई है। इतनी माशाल्लाह खूबसूरत प्यारी प्यारी सी चीज़ें हैं। जूता भी पूरा आ ही जाएगा, बड़ा भी हुआ तो फ़ायदा है, अगर छोटा हुआ तो चेंज करवा लेंगे। ईदी में से चेंज तो नहीं होती लेकिन कोई बात नहीं, फ्रेंड्स में चलता है। इसके साथ साथ ये एक प्यारा सा बैंड है, हेयर बैंड, ये है ज़बरदस्त है। ये भी मुझे लगता है सारी जो है ना वो ड्रेस के साथ मैचिंग हुई है, लेकिन सब चीज़ें ही बहुत प्यारी हैं। लास्ट में आती है बारी जी ड्रेस की, और ड्रेस का भी कलर माशाल्लाह वाइट ज़बरदस्त है और बहुत प्यारा कलर है, क्योंकि वैसे भी बड़ी ईद में मोस्टली वाइट कलर ही वेयर किया जाता है। अब इसको ओपन करते हैं, देखते हैं इसकी ड्रेस की क्या लुक है। वाओ माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। साथ जो है इसकी कैपरी नहीं, शरारा, ये बहुत ज़बरदस्त बना हुआ है, बहुत ज़बरदस्त है, बहुत प्यारा है। सारी चीज़ें जो है ना वो इस कलर में इसीलिए आ रही थी जो मैचिंग जो करनी थी। अब जो चीज़ें मैंने ओपन करके नहीं दिखाई वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। जूता तो ऑलरेडी ऐसे था, चूड़ियाँ ये जो थी ये भी मेरे किसी न किसी ड्रेस के साथ पहनी जाएंगी। ईद कलेक्शन में कुछ ड्रेस आए हैं, उनमें से कुछ एक कलर ये है। जब मैं वो वेयर करूँगी तो फिर आप लोगों को वो भी दिखाऊंगी, और इसके साथ साथ ये चूड़ियाँ भी यूज़ हो जाएंगी। इसके और भी साथ रिंग जो है वो मैं आपको दिखा चुकी हूँ। बाकी जो है ब्रेसलेट जो है वो हम ओपन करते हैं। कैमरे के रिफ्लेक्शन में ना कोई इशू आ रहा है, लेकिन खैर ये कितना यूनिक है, ज़बरदस्त, कितना प्यारा लग रहा है ये ऐसे। हाँ कितना ज़बरदस्त है, ये देखिए। और माशाल्लाह छोटे छोटे हाथों में जाएगा और कितना खूबसूरत और प्यारा लगेगा, बहुत प्यारा और बहुत प्यारा। जन्नत, थैंक यू सो मच। और बहुत ज़बरदस्त ईद है, इरहा को भी बहुत पसंद आएगी। जब इरहा की मामा को पसंद आ गई है तो इरहा को भी पसंद आएगी।
इसके साथ चलते हैं नेक्स्ट ईदी की तरफ। उससे पहले पहले जो भी चैनल पे न्यू आए हैं वो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। और ये है कुछ मल्टी स्टोरी हैं जिसमें येलो कलर है, डार्क स्काई है, रेड है, ग्रीन और ग्रीन कलर है। ज़बरदस्त है, ये भी बहुत प्यारा है। और पीछे से आप इरहा की आवाज़ सुन पा रहे होंगे, वो भी कह रही है कि मुझे बहुत अच्छी लगी है। अब मैं खामोशी थोड़ी सी इख्तियार करती हूँ और इरहा की जो आवाज़ है वो सुनाती हूँ। सुन लिया जन्नत और मुजम्मिल, वो भी कह रही है कि थैंक यू खाला, बहुत प्यारी ईदी है। उसके साथ साथ जो है ये पिन्स है हेयर, और ये भी प्यारी है माशाल्लाह, किसी ना किसी ड्रेस के साथ ये भी वेयर हो जाएंगी। लास्ट में हमारे पास बचती हैं जी ये पिन्स, और ये काफ़ी बहुत ज़्यादा हैं। अब इनमें से मैं कोई एक दो जो है वो ओपन करके आपको दिखाती हूँ क्या स्टाइल है इनका। हम ये निकाल लेते हैं ड्रेस के साथ वाली, और एक कोई और कलर जो है निकाल लेते हैं। वैसे तो माशाल्लाह ये देखें बहुत ज़्यादा है। ये पिंक निकाल लेते, इसमें हर एक में ना अलग अलग बना हुआ है। किसी में कह लें टेडी बियर बना हुआ है, किसी में ये नाशपति है, और साथ में इसमें भी अलग है। अब इसमें इसके ऊपर जो है वो ड्रेस बना हुआ है, मतलब अलग अलग चीज़ें हैं सारी इसमें। ये देखें कितनी ज़बरदस्त लगेंगी वेयर की हुई, कितनी कमाल की लगेंगी, बहुत प्यारी पिन्स है। थैंक यू सो मच मुजम्मिल, इतनी प्यारी ईदी के लिए, बहुत पसंद आई। सब भी बहुत चीज़ें बहुत ज़बरदस्त है। ये खूबसूरत पिन के साथ अभी मैं देख रही थी इसके अंदर 2 टाइप्स की पिन्स हैं, और मुझे लगता है सारी की सारी ही मुझे खोलनी पड़ेगी। खैर मैं सारी की सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। निकाल लेते हैं, बाद में इनकी पैकिंग कर लेंगे। ये जो है ना, जो पहले मैंने निकाली है, ये तो एक ही टाइप्स की लग रही थी। इरहा जो है वो पीछे से आवाज़ें दे रही हैं कि मामा नहीं, सारी ना खोलें। ये देखें, मैं कहती हूँ कि इजीली हर ड्रेस के साथ ही ये कितनी खूबसूरत है। वाह ज़बरदस्त। बेटा आपकी ये चीज़ें सारी कितनी प्यारी हैं माशाल्लाह, ज़बरदस्त, इतनी प्यारी चीज़ें हैं ये। अब इनको 1 बाय 1 रखते हैं। वाइट वाली कितनी ज़बरदस्त है, इतनी खूबसूरत हसीन है। ये अब एक फ़ायदा हो गया है कि इरहा की ड्रेसिंग के साथ हर कलर की पिन्स जो है ना वो भी अवेलेबल है। वैसे पहले भी थी, लेकिन ये है कि अब और मज़ीद ज़्यादा ऐड हो गई हैं। कोई कलर अगर मिस भी मेरे से हो जाता है तो वो इसमें लिया जाएगा। बाकी जो मैंने इरहा की जितनी भी शॉपिंग की थी, इसके अलावा जो कुछ ड्रेसेस जो थे वो मैंने एम्ब्रॉयडरी करवाई थी, वो वीडियो इंशाल्लाह इस व्लॉग के बाद आप लोगों को रिसीव होगी। उसमें जो भी मैंने इरहा की ड्रेसिंग की है, ईद की इसकी बनवाई है, वो सारी मैं आप लोग के साथ 1 to 1 डिटेल्स में शेयर करूँगी। कितने ड्रेस बने हैं, क्या कॉस्ट उनकी आई थी, सारी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अब 1 by 1 इन चीज़ों को रखते हैं, और साथ ही साथ जो है मैं मेहंदी का कलर देखती हूँ कि क्या है उसका। ये ना हो कि वैसे भी वो मेरे आज इस्तेमाल में तो आनी है, चांद रात है, वो मेहंदी तो लगवानी है, तो उसका कलर चेक करते हैं। अगर अच्छा हुआ तो फिर उसी को यूज़ करेंगे। उसके साथ साथ जो है यहाँ की जो चूड़ियों का साइज़ है वो तो मुझे लग रहा है उसको कम पूरा ही, और अभी पूरा ही आएगा। इसके साथ साथ मैं अपना चेक करती हूँ, ये ना हो कि साइज़ बड़ा आ गया या छोटा हो, मेरे किसी काम ही नहीं, तो इसको चेक करके देखते हैं। पहले चीज़ों को वाइंड अप कर लेते हैं, ये ना हो मेहंदी का कलर ही उसको लग जाए। रिंग जो है ये तो संभाल के ही रखनी पड़ेगी। ये वाइट गोल्ड वाली अब ये मोस्टली पहनी तो नहीं जाएगी, लेकिन खैर इसको भी डेली में रूटीन में यूज़ तो करवाएंगे। अब इसको ओपन करते हैं। कलर तो बहुत प्यारा और बहुत ज़बरदस्त है। कैमरे को आज पता नहीं क्या हो गया, इसने क्यों नहीं ये फोकस कर पा रहा। ड्रेस जो है
उसकी भी पैकिंग हमने कर ली है। इसको रखते हैं। इरहा की भी चीज़ें हुई एक साइड पे सारी। अब ये जो 2 चीज़ें हमारी बची हैं ना, इनका करके देखते हैं, ओपन करते हैं। सबसे पहले तो चूड़ियों को देखते हैं क्या बनता है क्या नहीं, उसके बाद मेहंदी का कलर चेक करेंगे। वैसे भी ये जो है ना काफ़ी ट्रेंडिंग में जा रही है, अच्छा ही हुआ है। वैसे जो चॉइस है वो भी ज़बरदस्त है। वैसे सारी चीज़ें ही बहुत प्यारी हैं। मुजम्मिल साइज़ वैसे मेरा ही लेके आई है, मुझे लगा था शायद अपना ही ले आई है, लेकिन नहीं। चूड़ियाँ पहनना कोई आसान काम है। कलर कितना ज़बरदस्त है, वाह बहुत अच्छी है। सो गाइज ये जो चीज़ है ये तो हमारे काम आ गई वैसे भी, और साइज़ भी काफ़ी मुझे अच्छा आया है। यही साइज़ है। बस मुझे ऐसा लग रहा था पता नहीं ये छोटा ना हो, बड़ा तो नहीं लग रहा था, लेकिन छोटे की टेंशन हो रही थी। लेकिन ये पूरा पूरा मुझे आया, ज़बरदस्त है। अब चलते हैं मेहंदी की तरफ। मेहंदी को लगा के देखते हैं क्या कलर है क्या नहीं। अभी तो फ़िलहाल मैं इसको यूज़ नहीं कर पा रही। और जो रिंग है वो भी इरहा को वाइट गोल्ड वाली पहना के देखते हैं अभी इसकी क्या सूरत हाल है। अगर तो उसको पूरी आई तो इंशाल्लाह इसी ईद पे ही वेयर करेंगे, और प्यारी प्यारी सी पिक्चर्स बना के जो है वो मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ, नहीं सिर्फ मुजम्मिल के साथ। आपको लोगों को पता है कि अभी इरहा की जो है बहुत कम ही उसका शूट वगैरह करवा रहे हैं, कि आपको पता बच्ची है छोटी सी, फिर नज़र वगैरह लग जाती है। सो मैं इन चीज़ों से थोड़ा सा अवॉइड करती हूँ। अब मेहंदी का ज़रा कलर चेक करते हैं। ये मेहंदी नहीं ओरिजिनल, मुझे लगता है ये अर्क है, और अर्का का तो वैसे ही कलर होता है। अर्क का तो वैसे भी कलर ही होता है। ये मुझे अर्क ही लग रहा है, मेहंदी कम ही लग रही है। खैर बाय द वे हम इसको फिर भी रिमूव करके देखते हैं क्या इसका रिजल्ट। अभी मैंने सिर्फ 1 मिनट ही लगाई है, इससे भी कम टाइम। कभी ऊपर वाली स्किन से मेहंदी लग रही, नहीं नहीं ये मेहंदी नहीं, ये अर्क की है। क्योंकि इतना फास्ट जो कलर है ना वो अर्क का ही हो सकता है, लेकिन कलर काफ़ी खूबसूरत है। खैर अर्क हो या मेहंदी काम तो हमारे आ सकती है, क्योंकि आज है चांद रात और मेहंदी तो हर वक्त लगवानी ही लगवानी है, ईद तो मनानी है। सो गाइज ये थी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अब आप लोगों से मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में न्यू वीडियो के साथ। ओ मुझे याद आया, मैंने तो आप लोगों को कहा था कि इरहा के हैंड पे जो रिंग है वाइट गोल्ड की वो मैं पहना के आप लोगों के साथ दिखाती हूँ कि उसको पूरी है खुली है या क्या। अभी थोड़ा सा वेट करें, सिर्फ फ्यू मिनट्स। A few moments later. टन टन, ये है जी खूबसूरत सी रिंग। बड़ी मुश्किल से इरहा का जो हैंड है ना वो पकड़ के रखा हुआ है। एक साइड पे तो बिल्कुल भी वो जो हैंड है ना वो अपना स्टिल कर ही नहीं पा रही। ये देखिए ऐसे बार बार गिराई जा रही है। और ये जो खूबसूरत सा ब्रेसलेट था इसका भी वेयर कर लिया था। मैंने कहा एक तो जो है वो आंटी जान देख के खुश हो जाएंगी कि इरहा प्यारे बेटे ने जो है वो पहन ली है। और रिंग जो है वो भी काफ़ी लूज है। अब ये है 1 से 2 ईयर्स जो है उसके बाद इसको पहनाएंगे। उधर से बार बार जो है वो लूज होती जा रही थी। अब जो है फिंगर्स वो हमने चेंज की। अभी भी देखिए इरहा क्या कर रही है। बेटा ये आपने पहननी है। इरहा इरहा ये, और ये देखें कि हालांकि ये जो फिंगर होती है ना ये सबसे ज़्यादा कह लें कि चौड़ाई में और मोटाई में होती है, लेकिन इसमें भी अभी इसको काफ़ी ज़्यादा लूज है। खैर अभी तो हम इसको जो है यहाँ तो नीचे जो है धागा यूज़ करेंगे और इसको पहनाएंगे तो ज़रूर कल इंशाल्लाह ईद पे। और बाकी फिर है जो इसको रख देंगे या डेली रूटीन में वेयर कर लेगी। लेकिन काफ़ी खूबसूरत हसीन तरीन है। प्यारी है ना बेटा। इरहा थैंक यू बोलो फ्रेंड का। इरहा अब नहीं इरहा बोलेगी बेटा, बोलो बोलो थैंक यू। इरहा का हैंड पकड़ी रखा है तो अब थोड़ी सी चिड़चिड़ी हो गई है। खैर सब जो गिफ्ट्स हैं वो माशाल्लाह बहुत प्यारे थे। रिंग्स को जो है हम दोबारा उसी की जगह पे रख देते हैं। सो गाइस ये थी सारी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को सारी वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। अब आप लोगों से मुलाकात होगी इंशाल्लाह न्यू व्लॉग में न्यू वीडियो के साथ।
तब तक के लिए जो भी चैनल पे न्यू आए हैं वो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें एंड नोट फॉरगेट प्रेस द बेल आइकन। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।